हे गाइस, आई वेलकम यू ऑल टू एकेडमी शिया। माय नेम इज़ ओम और आज हम डिस्कस करेंगे केरला फ्लड्स के बारे में। यहाँ पे मैं आपको सारी डिटेल्स दूंगा, कैसे हमारी कंट्री में जो फॉरेन एड्स आए, डैम से रिलेटेड इश्यूज़। ओके, सो बिफोर वी बिगिन लेट मी टेल यू दैट आप इस वीडियो की PDF मेरे टेलीग्राम लिंक से डाउनलोड कर सकते हो। सो लेट्स स्टार्ट। देखो, सबसे पहले तो आप ये जान लो कि फ्लड क्या होता है। जब अगर बहुत ज़्यादा हैवी प्रेसिपिटेशन हो, ठीक है, और जो आसपास की एरिया हो वो बहुत ज़्यादा ही ओवरफ्लो हो जाए, तो उसकी वजह से जो सराउंडिंग में अगर पानी निकलने लगता है तो उसको कहते हैं फ्लड। ठीक है, लेट मी अलाउ टू रीड दिस। इट इज़ अ टेम्पररी इनंडेशन ऑफ लार्ज रीजन एज अ रिजल्ट ऑफ इंक्रीज इन रिजर्वायर और ऑफ रिवर फ्लडिंग देयर बैंक बिकॉज ऑफ हैवी रेन्स, हाई विंड, साइक्लोन, स्टॉर्म सर्ज अलॉन्ग कोस्ट, सुनामी, मेल्टिंग स्नो और डैम बस। ठीक है, और ये सुनामी में स्नो का मेल्ट होना, साइक्लोन्स का आना, स्टॉर्म सर्ज, ये सब इसके फ्लड्स के रीजंस हैं। ठीक है, ये इसके बैकग्राउंड के रीजंस हैं। फाइन, सबसे पहले देखो अब टाइप्स ऑफ फ्लड क्या होते हैं। सबसे पहले होता है फ्लैश फ्लड, फिर रिवर फ्लड, फिर उसके बाद कोस्टल फ्लड। देखो, जब हैवी रेनफॉल शुरू के 6 घंटे में अगर फ्लड ला दे तो उसे फ्लैश फ्लड कहेंगे, और ये बेसिकली आते हैं क्लाउड बर्स्ट वगैरह से, ठीक है, स्टॉर्म से, फिर साइक्लोन से। रिवर फ्लड वो होता है जिसमें प्रेसिपिटेशन जो होता है वो लार्ज कैचमेंट एरिया में हो, ठीक है, और ये धीरे धीरे बढ़ते जाता है, फ्लड का रूप लेता है, और ये कुछ डेज और वीक तक कंटिन्यू रहता है। कोस्टल फ्लड वो होता है जो मतलब साइक्लोनिक एक्टिविटीज से एसोसिएटेड हो, जैसे हरिकेन, ट्रॉपिकल साइक्लोन एटसेट्रा। ठीक है, अब सबसे पहले देखो कॉजेज ऑफ फ्लड क्या होते हैं। वैसे कॉजेज तो बहुत सारा होते हैं, लेकिन कॉजेज तो बहुत सारे। अब सबसे पहले देखो कॉजेज ऑफ फ्लड क्या होते हैं। वैसे कॉजेज तो बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन यहाँ पे मैंने कुछ मेंशन कर रखे हैं। ठीक है, अगर देखो, ये बहुत कॉमन सेंस की बात है, अगर कहीं पे आप पानी डालो, ठीक है, अगर उसकी लिमिट इतने तक की ही है, आप उससे ज़्यादा पानी डालोगे तब वो ओवरफ्लो होगा। ठीक है, तो डेफिनेटली जो हैवी रेनफॉल होगा तो उसके वजह से सबसे ज़्यादा तो पहले वो कॉज होगा। फिर उसके बाद अगर इस रिजर्वायर से यहाँ तक जाने के लिए अगर बीच में एक टनल या आप कह लो नालियाँ होती हैं ना, उस टाइप की, तो अगर ये नालियाँ भी ओवरफ्लो हो जाए तो क्या होगा, तब भी फ्लड आ सकते हैं। ठीक है, तो नेचुरल ड्रेनेज वगैरह भी बहुत इसमें इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब देखते हैं डैम इशू के बारे में। ठीक है, सबसे पहले देखो इडुक्की डैम जो है केरला में सिचुएटेड है, और फर्स्ट टाइम इन हिस्ट्री इसके 5 गेट्स खोले गए थे। फर्स्ट टाइम, अभी तक इसके 5 गेट्स एक साथ नहीं खोले गए हैं। और देखो हैवी रेनफॉल की वजह से बहुत ज़्यादा यहाँ के जो ये डैम वगैरह जितने भी केरला में डैम है, स्पेशली जो इडुक्की डैम है जो पेरियार रिवर के ऊपर है, वो कम्प्लीटली मतलब कहते हैं ना ओवरफ्लो हो चुका था। अगर इसको नहीं खोलते तो पहले से ये फिर तो ये डैम टूट जाता और भी ज़्यादा डिवास्टेशन लाता। ठीक है, लेकिन इस डैम को खोलने से पहले गवर्नमेंट को क्या मेजर लेना चाहिए था, या फिर तो आप धीरे धीरे ही उसकी पानी की फ्लो को बढ़ाते जाते, डैम को खोले हुए रहते, ताकि जो हैवी प्रेसिपिटेशन हो रहा है उसकी वजह से अचानक से पानी पूरा नहीं जमा होता। ठीक, फिर आता है मुल्ला पेरियार डैम का इशू। देखो, ये है तो केरला में और ये भी पेरियार नदी के ऊपर है, और लेकिन इसको ऑपरेट जो है वो तमिलनाडु करता है। ये मतलब लगभग 150 साल पुराना डैम है, और इसको मतलब ये अपनी लाइफ जी चुका है। इसमें अगर पानी ज़रूरत से ज़्यादा स्टॉक हुआ तो ये कभी भी टूट जाएगा और फिर से वही केरला के लोगों के लिए डिवास्टेशन लाएगा। और इसमें रिसेंटली तमिलनाडु गवर्नमेंट कंटिन्यूसली इसमें अपनी जो मतलब वाटर लेवल है इसको कंटिन्यूसली इंक्रीज़ करते जा रहा है। अब देखो, सबसे पहले तो और सबसे इम्पॉर्टेंट कमेटी की रिकमेंडेशंस क्या थी। देखो, यहाँ पे 2 कमेटी बनी थी, एक माधव गडगिल कमेटी और एक कस्तूरी रंगन कमेटी। आपको ये दोनों कमेटीज़ याद रहनी चाहिए। आप ऑफकोर्स अपने मेंस और अदर आंसर राइटिंग या फिर आपसे इंटरव्यू में कहीं पे पूछे तो आप इन 2 कमेटीज़ का नाम लिख के काफ़ी थोड़ा सा मार्क्स अचीव कर सकते हो। देखो, माधव गडगिल कमेटी जो थी, इन्होंने बहुत ही स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस दी थी। इन्होंने उस समय प्रेडिक्ट किया था कि अगर आप गाइडलाइंस फॉलो नहीं करते हो, इन्वायरमेंट को अगर प्रोटेक्ट नहीं करते हो, तो उस समय भी इन्होंने मतलब प्रेडिक्ट कर दिया था कि हैवी डिवास्टेशंस होंगे। ठीक है, और इन्होंने इन्वायरमेंट और डेवलपमेंट के बीच में डायरेक्टली इन्वायरमेंट को चुना और डेवलपमेंट को सीधा डिनाई कर दिया। इनमें से कुछ इनके वो रिकमेंडेशंस हैं, जैसे इन्होंने इकोलॉजिकल सेंसिटिव एरिया जो पूरे वेस्टर्न घाट्स हैं उनको इनको इकोलॉजिकल सेंसिटिव एरिया में कन्वर्ट करने की बात की। ठीक है,
और वेस्टर्न घाट्स के इकोलॉजिकल मैनेजमेंट के पर्पस से पूरी बाउंड्री डिसाइड करने की बात कर दी इन्होंने। फिर उसके बाद देखो फिर आती है कस्तूरी रंगन कमेटी, ठीक है। कस्तूरी रंगन कमेटी ने थोड़ा सा मतलब इन्वायरमेंट और डेवलपमेंट के बीच में बैलेंस बना के चली है, मिड पाथ कहते हैं ना, बुद्धा वाला पाथ इन्होंने अप्लाई किया। इन्होंने कुछ ऐसे रिस्ट्रिक्शंस लगाए लेकिन थोड़े से लिबरल हो गए ताकि डेवलपमेंट और एनवायरनमेंट दोनों को साथ लेकर चला जाए, ठीक है। इन्होंने माइनिंग, क्वेरिंग वगैरह इन सब पे बैन लगाया, ठीक है। न्यू थर्मल प्रोजेक्ट्स वगैरह उन पे बैन लगाया, लेकिन कुछ मतलब रेस्ट्रिक्शंस के साथ आप इनको ओपन कर सकते थे फिर भी। फिर आते हैं अप्रोच, जैसे फ्लड मैनेजमेंट वगैरह और प्रिवेंशन क्या ले सकते हैं हम लोग। देखो यहाँ पे बेसिकली दो मेजर्स होते हैं, एक स्ट्रक्चरल मेजर्स होते हैं और एक नॉन स्ट्रक्चरल मेजर्स होते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम लोग स्ट्रक्चरल मेजर्स को देखेंगे। इसमें जैसे डैम्स और रिजर्वायर, एम्बार्कमेंट वगैरह जो होती हैं उनके ऊपर फोकस करना चाहिए, ठीक है, स्ट्रक्चरल मेजर्स, ताकि टाइम टू टाइम डैम्स और रिजर्वायर्स के जो हैं वो चेकिंग होनी चाहिए। जैसे कि अगर वो बहुत ज़्यादा वीक हो गए हैं तो उनमें वाटर की कितनी लिमिट होनी चाहिए उसकी रिकमेंडेशंस भी देनी चाहिए कि इससे ज़्यादा आपको नहीं रखना है, ठीक है। और ड्रेनेज वगैरह की इम्प्रूवमेंट के लिए भी इन पे फोकस देना चाहिए, ताकि देखो मैंने शुरू में ही बोला था कि अगर ये एक रिजर्वायर है, इससे दूसरी रिजर्वायर में अगर आपको पानी भेजना है, जैसे नालियाँ वगैरह होती हैं, अगर ये इम्बार्कमेंट अगर सही नहीं होगी तो डेफिनेटली यहाँ पे फ्लड्स आएंगे, ठीक है, इस सराउंडिंग एरिया में। फ्लड नॉन स्ट्रक्चरल मेजर्स में देखो फ्लड प्लेन जोनिंग, फॉरकास्टिंग और प्रूफिंग होगा। फॉरकास्टिंग जैसे हमारे कोस्टल स्टेट्स में फॉरकास्टिंग पहले से करनी चाहिए कि फॉरकास्टिंग सिस्टम अच्छा होना चाहिए कि भाई यहाँ पे इतने टाइम से और फ्लड्स मतलब आने के चांसेस हैं, हैवी रेन फॉल होने वाली हैं। फ्लड प्रूफिंग होनी चाहिए ताकि जो मैन और कैटल्स हैं उनको नए और सुरक्षित प्लेस पे शिफ्ट किया जाए ताकि जान मान की हानि कम हो, ठीक है। फिर देखते हैं इंटरनेशनल हेल्प क्या हुआ। देखो यूएई से 700 करोड़ है, ऑल्दो इस पे बहुत बड़ा एक डिबेट है। पहले तो गवर्नमेंट ने डिनाई किया, फिर उसके बाद यूएई की गवर्नमेंट ने ये बोला कि नहीं, हमारे तरफ से तो कोई मतलब ऑफिशियल एड दिया नहीं गया था। तो इट इज़ इटसेल्फ अ डिफरेंट टॉपिक फ्रॉम इट। सो और कतर ने 35 करोड़ दिए, शारजा ने 4 करोड़, मालदीव्स ने 35 लाख दिए जो कि प्रो चाइना है, यू नो। फिर देखो इन सब के बीच में बहुत सारी ऐसी कंट्रीज़ हैं जो मतलब सही में हेल्प करना चाहती थी। जैसे यूरोपियन यूनियन ने रेड क्रॉस सोसाइटी के थ्रू जो है चैरिटेबल फंड जो डोनेट करने की बात की, उन्होंने उस तरीके से हेल्प किया। बहुत सारी ऐसी कंट्रीज़ हैं, रशिया, फ्रांस, इन्होंने विद द हेल्प ऑफ देयर नेवी उन्होंने हमारी कोस्टल सिटीज़ में थोड़े से मतलब रेस्क्यू ऑपरेशंस में हमें हेल्प की है, ठीक है। और देखो गवर्नमेंट ने ये डिनाई किया, इसका बहुत लॉजिकल रीज़न गवर्नमेंट ही डेफिनेटली दे सकती है, लेकिन इसका डेफिनेटली एक रीज़न मैं आपको आगे बताता हूँ। जो हमारी पॉलिसी उसके अकॉर्डिंग गवर्नमेंट चली, ठीक है। और देखो कहीं ना कहीं अगर इस तरीके के एड आते हैं तो डेफिनेटली फ्यूचर में जो इंडिया की जो एक कहते हैं ना कि कोई भी यूनाइटेड नेशन या कोई भी इंपॉर्टेंट प्लेटफॉर्म पे इंडिया की एक हेल्प ली जाएगी, और इंडिया जैसे एक कंट्री की हेल्प अभी मैटर करती है क्योंकि इंडिया डेफिनेटली एक इमर्जिंग सुपर पावर है, ठीक है। अब आप देखो यहाँ पे कुछ है हिंदी न्यूज़पेपर की आउटलेट, जैसे एक्सेप्टिंग हेल्प ऑन यूएई एड टू केरला। यहाँ पे गवर्नमेंट बोल रही है नो और केरला वासी बोल रहे हैं थैंक्स। तो इसके बीच में भी एक काफ़ी टसल था केरला गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में, ठीक है। फिर कुछ दिनों बाद ये स्टेटमेंट आती है, यूएई हैज़ नॉट ऑफिशियली अनाउंस्ड एनी फाइनेंशियल एड फॉर केरला फ्लड रिलीफ, ठीक है, कि यूएई ने कभी फाइनेंशियल एड के लिए ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं दिया है। अब इसके बाद देखते हैं, देखो नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट प्रोग्राम। इसमें जैसे हमारी जो पॉलिसी है उसके अकॉर्डिंग गवर्नमेंट जो है हमारे वो किसी भी फॉरेन एड को एक्सेप्ट भी करती है, वो मतलब टोटली उनके विल पे डिपेंड होता है। सो यहाँ पे एक स्टेटमेंट है, अलाउ मी टू रीड इट। एज ए मैटर ऑफ पॉलिसी द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया डज नॉट इशू अपील इन वेक ऑफ डिज़ास्टर। जब हमारे यहाँ कोई भी डिज़ास्टर आएगा, फेमाइन आएंगी, फ्लड आएंगी, हम कभी भी इंटरनेशनली अपील नहीं करेंगे। डेफिनेटली ये हमारे सेल्फ रिस्पेक्ट की बात होती है, ठीक है। However, if national government of another country voluntarily offers assistance as a goodwill gesture in solidarity with disaster victim, the central government may accept the offer। तो यहाँ पे गवर्नमेंट अगर जैसे यूएई की गवर्नमेंट अगर हमें ऑफ़र करती है तो ये हमारे ऊपर है कि गवर्नमेंट के ऊपर है बेसिकली कि वो एक्सेप्ट करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं, ठीक है। और एक बार आप देखो 2004 में भी जो सुनामी आई थी उसमें भी द देन गवर्नमेंट डिनाइड द फॉरेन एड। सो उसी प्रथा को आगे बढ़ाते हुए अभी रिसेंटली मोदी सरकार ने भी कुछ वैसा ही किया, ठीक है। अब देखो गवर्नमेंट की पॉलिसी रिस्पांस क्या है। इन्होंने नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट एक्ट जो है वो 2005 में एनडीआरएफ इसकी
गठन की थी, सेंट्रल वाटर कमीशन, फिर ठीक है नेशनल वाटर पॉलिसी, ये सब कुछ इनकी पॉलिसी रिस्पॉन्स है जो फ्लड्स वगैरह से निपटने के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब देखो वे फॉरवर्ड क्या है। माधव गडगिल कमेटी और जो सेंडाई फ्रेमवर्क है और कस्तूरी रंगन कमेटी, इन सब की रिपोर्ट्स को कंसिडर करना चाहिए था गवर्नमेंट को उस समय भी, और मैं तो कहूँगा कि अभी भी करना चाहिए। देखो माधव गडगिल कमेटी की रिपोर्ट चलो फिर भी 1 मिनट के लिए आप नहीं एक्सेप्ट करते हो चलता है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ही स्ट्रिक्ट है, ठीक है। लेकिन कस्तूरी रंगन कमेटी तो काफ़ी अच्छे से बैलेंस बना के चली थी इन्वायरमेंट और डेवलपमेंट के बीच में, इसको तो डेफिनेटली गवर्नमेंट इम्प्लीमेंट कर सकती थी, तो आज शायद इतना बड़ा त्रासदी नहीं होता, ठीक है, हमें इतना बड़ा लॉस नहीं झेलना पड़ता। फिर सेंडाई फ्रेमवर्क जो है इसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं हम लोग। सेंडाई फ्रेमवर्क क्या है, ये डिज़ास्टर मैनेजमेंट से निपटने के लिए इम्प्लीमेंट की गई फ्रेमवर्क है और इंडिया इसका डेफिनेटली सिग्नेटरी भी है। और ये 2015 से 2013 के जो गोल्स हैं उसमें सेंडाई फ्रेमवर्क का एक सिग्निफिकेंट रोल है, ठीक है, ताकि जो ये डिज़ास्टर मैनेजमेंट वगैरह जो होते हैं ना, ये फ्लड्स वगैरह उनसे निपटने में आसानी हो। So this is the end of our video. I hope you like this video. Please do like, share and comment and subscribe to the channel. आप अगर इस चैनल पे नए हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके फैमिली का पार्ट बन सकते हो, ठीक है। आप इस वीडियो की PDF मेरे टेलीग्राम लिंक से डाउनलोड कर सकते हो फॉर फ्यूचर रिविजन्स। और प्लीज़ डू हेल्प केरला, कुछ भी अपनी तरफ से आप वॉलेंटियर जो है वो कोई भी अमाउंट दे सकते हो। बहुत सारे प्लेटफॉर्म है, पेटीएम है, आप डायरेक्टली चीफ मिनिस्टर डिज़ास्टर रिलीफ फंड को डायरेक्ट वेबसाइट से जाके असेस करके दे सकते हो, ठीक है। अमेज़ॉन से आप कुछ कपड़े या जो भी नीडेड चीज़ें हैं वो आप भेज सकते हो, तो अपनी तरफ से थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूट करना। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग द लेसन, गॉड ब्लेस यू ऑल।